A very good morning to all the participants in this second last session of online workshop NetSafe Paper 1. A warm welcome to all the participants and today's speaker. Firstly, I would like to welcome Dr. Ziaur Rahman Zakir Hussain sir. On behalf of MGV's Arts Commerce Science College Malegaon City, the organizing committee, career counseling and competitive examination cell and IQSC welcomes you sir. First of all, I would like to give a brief introduction. Professor Ziaur Rahman sir in front of you. Professor Ziaur Rahman Zakir Hussain sir, he has done his BSc from MSc College Malegaon camp. He has done his MSc in Zoology from Nowroz Ji Wadia College, Pune. Afterwards, he has qualified SET examination. He has also qualified CSIR UGC NET examination and he scored All India Rank 62. He has been teaching since last 5 years. Now he is currently working in Zoology department as an assistant professor in MSc College Malegaon camp. So I warmly welcome you sir in today's session. So our today's speaker will talk on ICT. I request all the participants to cooperate in this session. Thank you so much, sir. I request Dr. Ziaur Rahman sir to start his lesson. Thank you, sir. Okay. So we'll be starting ICT, and here I have the syllabus of the ICT as well. I've gone for a PDF presentation. Here I'll be discussing about the hardware basics, then computer performance, memory and storage devices and all. But still, my proper topic aaj ka jo rahega wo ICT in everyday life. Fourth topic jo yahan pe dikh raha hai wo rehne wala hai. Okay, go through. Now, so let's get started. IT. So sabse pehle to main yahi se start karunga. Information technology aur ICT, information communication technology mein kya basic difference aata hai? So IT stands for, it encompasses all of the technology that we use to collect, process, protect and store information. It refers to the hardware, software and computer network. जो कि normal IT field होती है, जिसके अंदर आप hardware, software वगैरह से और network वगैरह से interact करते हैं. But ICT जो आता है, जो हमारे CSIR के, UGC के या फिर SET के syllabus में डाला गया है, उसका meaning है information and communication technology. अब यहाँ पे क्या difference आएगा इसका? So basically इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक अलग फील्ड है, वेर एस कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी एक अलग फील्ड है, और इन दोनों को जब मर्ज किया जाता है तब आईसीटी बनता है. दिस कंसेप्ट इन्वॉल्व्स द ट्रांसफर एंड द यूज ऑफ ऑल काइंड्स ऑफ इन्फॉर्मेशन. आईसीटी इज द फाउंडेशन ऑफ इकोनॉमी एंड ड्राइविंग फोर्स ऑफ सोशल चेंजेस इन द 21st सेंचुरी. सो डिस्टेंस इज नो लॉन्गर एन इशू व्हेन इट कम्स टू एक्सेसिंग इन्फॉर्मेशन. जैसे कि वर्क फ्रॉम होम, अभी तो हम लोग बहुत अच्छे समझ में आ गए वर्किंग फ्रॉम होम. इवन अभी ये जो मैं लेक्चर ले रहा हूँ, ये भी समहाउ आई विल बी गिविंग यू या आईसीटी की ही एक बेस्ट एग्जांपल है. डिस्टेंस लर्निंग, ई बैंकिंग बोलो, ई गवर्नमेंट बोल दो, दीज आर नाउ पॉसिबल फ्रॉम एनी प्लेस विद एन इंटरनेट कनेक्शन एंड ए कंप्यूटिंग डिवाइस. तो सबसे पहली फर्स्ट थिंग फर्स्ट, वी विल बी स्टार्टिंग विद द हार्डवेयर वर्ड. सो हार्डवेयर के अंदर वो चीजें आती हैं. द कंसेप्ट ऑफ द हार्डवेयर इंक्लूड्स कंप्यूटर कंपोनेंट जिसको फिजिकल हम लोग टच कर सकते हैं, जैसे कि द इलेक्ट्रॉनिक एंड द मैकेनिकल पार्ट विच कंप्राइजेज अ कंप्यूटर. बेसिकली कंप्यूटर का जो प्रिंसिपल होता है उसके अंदर हम लोग कुछ भी इनपुट जब डालते हैं तो उसको प्रोसेस करता है जो कि सिस्टम यूनिट के थ्रू होता है और उसके बाद वो आउटपुट डिवाइस देता है. लेट्स से फॉर एग्जांपल अगर मैंने कीबोर्ड में एंटर का बटन प्रेस किया, लेट्स से, तो क्या होगा? पहले वो इनपुट दिया मैंने एंटर, उसके बाद वो प्रोसेसिंग होगी सिस्टम के अंदर और फिर आउटपुट के थ्रू हम लोग को हमारा कर्सर जो है एक लाइन नीचे चला जाएगा. करेक्ट? ओके. So computer working principle, data are entered into the computer via input devices, then they are processed and stored in a system unit and they are finally displayed by the output service.
अब यहाँ पर पर्सनल कंप्यूटर हम लोग तो सुनते रहते हैं कि भाई पीसी यूज करना है एंड समहाउ लाइक आई हैव अ पीसी एंड समथिंग लाइक दैट. सो एज अ नेम सजेस्ट ये पर्सनल यूज के लिए होता है एज अपोज टू द सर्वर विच इज यूज बाय अ लार्ज नंबर ऑफ द पीपल साइमल्टेनियसली. बहुत सारे लोग जो है कि सर्वर यूज करते हैं बट सिर्फ एक बंदे का एक पीसी होता है. अब पीसी किसको बोलेंगे, जो मेरे घर पे है या समहाउ जिसको मैं ओन करता हूँ. एक ऐसा कंप्यूटर जिसको कई सारे लोग यूज करते हैं वो पीसी नहीं रहेगा. ओके, लेट्स से फॉर एग्जांपल कॉलेज का जो कंप्यूटर होता है वो पीसी नहीं माना जाएगा क्योंकि वो किसी एक बंदे का पर्सनल नहीं है. ओके, सो फ्रॉम डिफरेंट लोकेशंस ऑफन वाया टर्मिनल्स इफ यू डू नॉट इंटेंड टू मूव योर कंप्यूटर फ्रीक्वेंटली फ्रॉम वन प्लेस टू द अदर प्लेस एंड एट द सेम टाइम यू वॉन्ट द मैक्सिमल परफॉर्मेंस रेशियो देन यू शुड यूज अ डेस्कटॉप कंप्यूटर एंड इन कंपेरिजन टू द लैपटॉप एंड द टैबलेट इट इज मच लार्जर इन साइज इनकन्वीनियंट टू मूव एंड इट कंज्यूम्स मोर इलेक्ट्रिसिटी बट ये बेटर प्राइस परफॉर्मेंस रेशियो देगा आपको. डेस्कटॉप उसको बोलते हैं जो टेबल के ऊपर रहने वाला है और जिसको मूव करना ज्यादा आसान नहीं है एज कम्पेयर टू द लैपटॉप और द पीसी टैबलेट पीसी. सो लैपटॉप और द टैबलेट पीसी इज यूज्ड बाय द इंडिविजुअल हु हैड द नीड टू ट्रैवल विद अ कंप्यूटर और सिंपली दे यूज देम फॉर एस्थेटिक रीजन. जैसे कि उन लोगों को कंटिन्यूअसली ट्रैवल करना है तो उस टाइम पर उसको यूज कर सकते हैं. सर आवाज नहीं आ रही. सर अभी आवाज आ रही है? हाँ जी सर. ओके, पोर्टेबल डिजिटल डिवाइसेस इसको पीडीए बोलते हैं. यहां पर कुछ ऐसे शॉर्ट फॉर्म्स मिलेंगे आपको, डायरेक्ट क्वेश्चंस मिलते हैं सीएसआईआर के अंदर. इवन मैं आपको कुछ एक्स्ट्रा एग्जांपल्स भी बता दूंगा, जैसे कि कुछ कंपनीज हैं उनके नाम याद रखने होंगे आपको तो वो भी मैं एक्स्ट्रा बता दूंगा. बट स्टिल अभी हम लोग देखते हैं पीडीए क्या होता है. तो दिस इज पर्सनल डिजिटल असिस्टेंट, इसको पाम भी बोलते हैं या आज के जमाने में इसको पाम टॉप भी बोला जाता है. इट इज अ कन्वीनियंट स्मॉल साइज कंप्यूटर, इट इज इजीली कनेक्ट टू द मोबाइल फोन एंड कैन प्रूव ए गुड सॉल्यूशन फॉर लेस डिमांडिंग यूजर्स. जैसे कि इसके नाम से समझ में आ रहा है, इट इज अ डिवाइस दैट फिट्स इन द यूजर्स पाम. इट्स नेम डायरेक्टली टेल्स दैट दिस कंप्यूटर इज मोर ऑफन ऑफ एन असिस्टेंट एंड नॉट अ वर्क स्टेशन. मतलब इसको असिस्टेंट के जैसा यूज कर सकते हैं, छोटा सा ही होता है ये, इसको हम लोग वर्क स्टेशन के जैसा यूज नहीं कर सकते. ज्यादातर आप देखेंगे तो सेल्समैन जो होते हैं या सेलिंग बिजनेस में जो लोग होते हैं उनके पास अपने अपने पाम्स होते हैं. मोबाइल फोन, इस बारे में हम लोगों को ज्यादा डिस्कस नहीं करेंगे तो ये बेटर रहेगा. ये पोर्टेबल इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो कि डिस्टेंट कम्युनिकेशन के लिए यूज किया जाता था. अब उसमें बहुत सारी एक्स्ट्रा चेंजेस भी आ चुके हैं. इवोल्यूशन सम हैज टेकन प्लेस फ्रॉम सिंपल कम्युनिकेशन डिवाइस टू अ मल्टी फंक्शनल डिवाइस. इसके अंदर बहुत सारी चीजें आ चुकी हैं, जैसे कि SMS जिसको हम लोग शॉर्ट टेक्सटिंग मैसेज बोलते हैं, इलेक्ट्रॉनिक मेल जिसको हम लोग ई मेल बोलते हैं आमतौर से, इंटरनेट एक्सेस, कॉन्टैक्ट रजिस्ट्रेशन, कैलकुलेटर, क्लॉक, अलार्म एंडसेट्रा एसेट्रा, बहुत सारी चीजें. रिसीविंग द मल्टी मीडिया मैसेजेस जिसको MMS बोला जाता था, AV जिसको ऑडियो वीडियो विजुअल साउंड बोलते हैं, रिकॉर्डिंग बोलते हैं, प्लेबैक वगैरह, सारी चीजें हो सकती है मोबाइल फोन के अंदर. सो सेंटेंस बोलता हूँ, इट इज मेकिंग मोर एक्टिव इन्वॉल्वमेंट एंड पार्टिसिपेशन इन अ मॉडर्न सोसाइटी नॉट मतलब विच वॉज नॉट पॉसिबल अर्लियर. अभी स्मार्टफोन, इट्स अ डिवाइस मर्जेस फंक्शनली ऑफ अ फोन, PDA, कैमरा, कैम रिकॉर्डर, कंप्यूटर, सारी चीजें एक साथ एक फोन के अंदर आ गई है जिसको हम लोग स्मार्टफोन बोलते हैं. कुछ स्मार्टफोन है जो एक्सटर्नल स्क्रीन से भी कनेक्टेड होते हैं विच क्रिएट्स अ वर्किंग एनवायरनमेंट एज वेल सिमिलर टू दैट ऑफ अ लैपटॉप एंड द डेस्कटॉप. तो समा कुछ स्पेशल, हाँ ये देख लेना, गूगल एंड्रॉइड, सिम्बियन, ब्लैकबेरी, पाम पायलट एंड द विंडोज फोन. शायद से आपको पता हो नहीं हो, आई डोंट नो, 2015 में जब फोन्स बहुत ज्यादा स्मार्टफोन्स नहीं थे मार्केट में उस टाइम पे सिम्बियन नाम का एक OS चलता था. उसके बाद एंड्रॉइड की एंट्री, तो उससे पहले हो चुकी थी एंड्रॉइड की एंट्री, पर सिर्फ 2015 के बाद से सिर्फ एंड्रॉइड ही रूल कर रहे हैं अभी पूरी इंडस्ट्री के अंदर. और दूसरा एक और अच्छा iOS चलता है इसको एप्पल का बोलते हैं, उसको iOS बोला जाता है, वो यहाँ नहीं लिखा हुआ है तो इसको गो थ्रू करना, ठीक है. विंडोज ने जब अपने फोन्स लॉन्च किए थे तो उन्होंने पहले सिम्बियन के थ्रू लॉन्च किए थे बट वो नहीं चल पाया, फिर उसके बाद वो अभी एंड्रॉइड के अंदर शिफ्ट हो रहे हैं. नोकिया का भी सेम केस है. सो यू कैन गो थ्रू दोस केसेस. और एंड्रॉइड एक फ्री वेयर है. फ्री वेयर वो चीजें होती है जिनको बिना परमिशन के आप डायरेक्टली यूज कर सकते हैं. ओके, गो थ्रू. नाउ अभी डेस्कटॉप कैसा रहता है अपना, तो डेस्कटॉप जो है वो डेस्क पे हॉरिजॉन्टल ओरिएंटेशन में होता है. ओके, and we'll be going through that the tower comes in 3 sizes, mini, mid and the full tower and it's vertically oriented jisko hum log CPU bolte hain. okay, go through motherboard. agar CPU ko open karenge to motherboard milta hai, uske andar bahut sare wires wagera hote hain. aur ek baar to aisa bhi hua tha ki motherboard ka kisi ne photo leke upload kiya hua tha social media pe aur kisi ko lag raha tha bhai ye New York ki badi badi buildings hai.
क्योंकि उन्होंने ऐसे एंगल से फोटो लिया हुआ था। तो सामान अगर आप मदरबोर्ड को ध्यान से देखें तो बहुत छोटे छोटे से ऐसे बटन होते हैं, लाइट्स इवन होते हैं, वायर के कनेक्शन होते हैं थ्रू सिलिकॉन, एंड दैट इज द रीजन हम लोग उसको सिलिकॉन बेस्ड बोलते हैं। ओके, यूएसबी, फायरवेयर, पैरेलल एजीपी, पीसीआई, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट वगैरह। तो सीपीयू ये सेंट्रल पार्ट ऑफ कंप्यूटर होता है, इसको हम लोग हाँ ब्रेन ऑफ कंप्यूटर बोल सकते। देखो हम लोग, हम मेरे टाइम पे क्वेश्चन आया था कि व्हाट इज द ब्रेन ऑफ द कंप्यूटर, और मुझे तो पता था, मैंने डायरेक्टली ब्रेन सीपीयू के ऊपर मेरा जो सर्कल था वो फिल कर दिया था। बट आपको भी पता होना चाहिए द ब्रेन ऑफ द कंप्यूटर इज सीपीयू। ये मैनेज करता है ऑल अदर कंप्यूटर पार्ट्स, मॉनिटर्स एंड देयर म्यूचुअल कम्युनिकेशन, अरिथमेटिक, लॉजिकल, सारे मतलब इवन लाइक अभी बोलू तो रीजनिंग के भी आंसर दे देता है। ओके, सो यू कैन गो थ्रू। द प्रोसेसर स्पीड इज मेजर्ड इन द हर्ट्ज और मेगा हर्ट्ज और गीगा हर्ट्ज, एंड मोस्ट फेमस मैन्युफैक्चरर ऑफ द पर्सनल कंप्यूटर आर इंटेल एंड एएमडी। कैच है, ये बेसिकली स्मॉल कैपेसिटी मेमोरी है जो अलाउ करता है क्विक एक्सेस टू द डेटा बाय स्टोरिंग द डेटा फ्रॉम वर्किंग मेमोरी इन द कैश। द स्पीड ऑफ द कम्युनिकेशन बिटवीन प्रोसेसर एंड द रैम इज इंक्रीज्ड। मतलब बेसिकली आप एक वेबसाइट को विजिट करते हैं, वहां पर आप जो कुछ भी वर्क करते हैं वापस आते हैं, तो अगर वो कैशी के अंदर या कुकीज के अंदर उन्होंने सेव कर लिया हुआ है तो नेक्स्ट टाइम आप जब विजिट करेंगे तो वो काम आपका पहले दिखा देगा। ओके, सो गो थ्रू। L1, L2 एंड L3 यूज्ड टू स्टोर ऑफ्टन द यूज्ड डेटा। रैम एंड द रोम, इन दोनों के अंदर डिफरेंसेस आपको ये पता होना चाहिए एग्जैक्ट। रोम क्या है, रैम क्या है? रोम इज रीड ओनली मेमोरी, वेयर एज रैम विल बी रैंडम एक्सेस मेमोरी। रोम की बात करो तो इट इज अ टाइप ऑफ परमानेंट इंटरनल मेमोरी दैट इज यूज्ड सोली फॉर द रीडिंग। इसको हम लोग कुछ नहीं कर सकते, इसको डिलीट नहीं कर सकते, इसको चेंज नहीं कर सकते, इसको एडिट नहीं कर सकते, कुछ भी नहीं कर सकते, ये सिर्फ रीड कर सकते हैं हम। ओके, ए प्रोग्राम व्हिच इज लोकेटेड इन अ सेपरेट रोम इन ऑन अ मदरबोर्ड, इट डिफाइंस एज द नेम सजेस्ट, नाम है बायोस। बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम, इट्स अ गुड एग्जांपल। प्लीज डू नोट दैट बायोस आर स्टोर्ड इन, नॉट ऑल द बायोस आर स्टोर्ड इन रोम। रैम की बात करते हैं, वर्किंग मेमोरी है जिसके अंदर हम लोग डेटा एनालिसिस प्रोग्राम्स स्टोर करते हैं और कंप्यूटर रन करते हैं वगैरह। इट अलाउज द रीडिंग एंड द राइटिंग डेटा एंड इट इज डिलीटेड और क्लियर्ड व्हेन द कंप्यूटर शट डाउन। रैम कभी भी एडिट किया जा सकता है, रोम को एडिट करना पॉसिबल नहीं है। हार्ड डिस्क जिसको हम लोग HDD बोलते हैं, ये परमानेंट डेटा स्टोरेज, इट डज नॉट डिलीट और क्लियर व्हेन द कंप्यूटर शट डाउन। इट्स फीचर्स आर लार्ज कैपेसिटी, फास्ट परफॉर्मेंस इन कंपेरिजन टू द ऑप्टिकल डिवाइसेस, बट ये स्लो कंपेरिजन टू द रैम है। रैम से फास्ट नहीं है, समझो रैम से स्लो है पर दूसरे डिवाइसेस से फास्ट है, तो समहाउ मैं इसको मीडियोकर बोल सकता हूं। दे आर यूज्ड फॉर द परमानेंट डेटा स्टोरेज, वी कैन डिस्टिंग्विश बिटवीन द इंटरनल एंड द एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव्स। अभी फ्लॉपी डिस्क तो शायद से पता भी नहीं होगी सबको, फ्लॉपी में एकदम मतलब 2000 के टाइम पे इट इज यूज्ड फॉर स्टोरिंग एंड द रीडिंग डेटा। 90s के जमाने में डेटा स्टोरेज इन द फ्लॉपी डिस्क, डिस्क कैपेसिटी इज 1.44 MB, एंड बिफोर द मेमोरी स्टिक एंड द वाइड यूज ऑफ द CD रिकॉर्डर इट वाज यूज्ड एज अ डेटा कैरियर। The modern memory stick have a memory capacity measured in the GB, while the floppy disk only have the memory capacity of 1.44 MB, indicating that the floppy disk are becoming obsolete. अब तो कुछ भी नहीं उनका रह गया। CD-ROM drive is used for reading the CD media. CD जो हम लोग का normal CD होती थी, CD को replace किया गया DVD के through. Somehow like हमारे हम लोगों के बचपन में CD को DVD से replace कर दिया गया था। DVD drive is used for reading DVD disk. एंड इसकी कैपेसिटी 4.7 टू 18 GB तक की जाती है। फिर साउंड कार्ड है, इट इज अ डिवाइस यूज्ड फॉर द साउंड क्रिएशन एंड द प्रोडक्शन बाय मींस ऑफ द कंप्यूटर स्पीकर्स एज वेल। ग्राफिक कार्ड है जो कि इमेज प्रोसेसिंग एंड डिस्प्लेइंग इट ऑन अ मॉनिटर। इट हैज ओन ग्राफिक प्रोसेसर एंड द मेमोरी। इमेज क्वालिटी डिपेंड ऑन द स्ट्रेंथ ऑफ द कंपोनेंट। समहाउ ग्राफिक कार्ड वो गेमिंग सिस्टम के लिए भी यूज किया जाता है, उसके अंदर ये लिटरली दे विल बी गोइंग थ्रू द प्रोसेसिंग यूनिट बढ़ा देता है वो। मॉडेम, ये कंप्यूटर को टेलीफोन लाइंस के थ्रू या इंटरनेट कनेक्शन के थ्रू यूज करने के लिए काम आता था। सबसे पहले आई गेस लाइक टाटा इंडिकॉम का मॉडेम आया था 2007 के अंदर, 2006-07 के अंदर टाटा इंडिकॉम ने अपना मॉडेम लॉन्च किया था। उसके साथ कई सारे और लोगों ने भी लॉन्च किया, बट स्टिल लाइक उस टाइम पे मैंने वो यूज किया था। ओके, कनेक्टर्स और पोर्ट्स, दे आर स्लॉट विजिबल इन द बैक एंड द फ्रंट साइड ऑफ अ कंप्यूटर, और कॉमन इनपुट आउटपुट पोर्ट्स वगैरह जो होते हैं, कई सारे नाम है जैसे कि USB बोला जाता है अभी। It is used to connect the various devices, mouse है, keyboard है। वो जो charging के अंदर आप अगर देखेंगे तो एक साइड का टर्मिनल जो आपका फोन में अटैच होता है, दूसरा टर्मिनल जो आपके चार्जर से निकल जाता है उसको USB बोलते हैं। देखो पेनड्राइव में भी वैसा ही सेम टर्मिनल होता है, करेक्ट। सो माउस, कीबोर्ड, ये सब के अगर आप दूसरे साइड का वायर देखते हैं तो वो सेम USB होता है, जिसको यूनिवर्सल सीरियल बस बोलते हैं। ये क्वेश्चन इससे पहले आ चुका है
और चांसेस है कि फिर से आ सकता है, सिर्फ शॉर्ट फॉर्म फुल फॉर्म ही पूछते हैं ज्यादातर। सीरियल पोर्ट ये एग्जांपल है कनेक्टिंग माउस के लिए, और पैरेलल पोर्ट जो है कनेक्टिंग है लोकल प्रिंटर वगैरह को कनेक्ट करने के लिए पैरेलल पोर्ट है, माउस को कनेक्ट करने के लिए सीरियल पोर्ट होता है, नेटवर्क पोर्ट जो होता है वो इंटरनेट से कनेक्ट करने के लिए होता है, और फायरवेयर जो होता है कंप्यूटर को ऑडियो वीडियो डिवाइसेस वगैरह से कनेक्ट करने के लिए यूज होता है। अभी कंप्यूटर की परफॉर्मेंस को कौन कौन अफेक्ट कर सकता है, पहली बात तो प्रोसेसर जो अभी हमने बात की, कितना सारा कैच है उसके अंदर, अमाउंट ऑफ कैच है उसके अंदर अगर स्टोर्ड है, या फिर कर्नेल्स है उसके अंदर, अमाउंट ऑफ इंस्टॉल्ड रैम, रैम कितनी है, रैम लेट्स से आप अपना पीसी अगर स्लो हो जाता है, हम लोग लेके जाते हैं पीसी डॉक्टर के पास, वो क्या बोलेंगे उसको कि भाई आपको रैम को इनहांस करना पड़ेगा, समथिंग लाइक दैट। ग्राफिक कार्ड, उसका मेमोरी, प्रोसेसर, क्लॉक बस है, और रनिंग एप्लीकेशंस कितने हैं, तो इसलिए हम लोग कंटिन्यूअसली रिफ्रेश करते रहना चाहिए ताकि हमारा पीसी अपना बेस्ट परफॉर्म करते रहे। एप्लीकेशंस आर यूजिंग द कंप्यूटिंग रिसोर्सेज, ये एप्लीकेशंस आर परफॉर्मिंग कोड्स दैट डिफाइन एप्लीकेशन, देयरफॉर प्रोसेस गेट द मोस्ट वर्कलोड व्हेन इट कम्स टू रनिंग द ऐप। इन ऑर्डर फॉर द प्रोसेस टू एग्जीक्यूशन द एप्लीकेशन, इट इज नेसेसरी फॉर द एप्लीकेशन कोड टू बी लोडेड इन द सिस्टम। तो पहली बात, हम लोग अगर कोई चीज की कोडिंग कर रहे हैं तो उस कोडिंग को डीकोड करके ऑलरेडी किसी सिस्टम मैनेजर ने उसके भी कोड लिखे हुए हैं। मतलब आपको शायद समझ में आ रहा होगा मैं क्या बोल रहा हूँ। लेट्स से फॉर एग्जांपल मैं किसी भी चीज का कोड अगर लिख रहा हूँ तो वो जो कोड है, वो जो मैं लिख रहा हूँ और उसका जो रिजल्ट आने वाला है, उसका भी एक ऑलरेडी कोड बना है जो कि ऑलरेडी इनबिल्ट इंस्टॉल्ड है पीसी के अंदर। मतलब कोड के ऊपर एक कोड और उसके ऊपर एक और कोड, वैसा। तो ये सब ऑलरेडी इनबिल्ट हो गया, हम लोगों को पीसी के अंदर मिलता है। प्लस प्रोसेसर स्पीड की बात करूं तो ये हर्ट्ज में मेजर की जाती है, आपको पता ही होगा कि मेगा हर्ट्ज और गीगा हर्ट्ज। और बिसाइड द फ्रीक्वेंसी, इसके अंदर परफॉर्मेंस डिपेंड ऑन द नंबर ऑफ द ऑपरेशंस दैट एरिथमेटिक लॉजिक यूनिट परफॉर्म करता है, ALU, एरिथमेटिक लॉजिक यूनिट। ओके, नाउ मेजरमेंट यूनिट देखते हैं। तो बिट, पहली बात तो बिट, इट इज अ बेसिक यूनिट टू मेजर द अमाउंट ऑफ द इंफॉर्मेशन। ए बाइट और ऑक्टेट कंटेंस 8 बिट, एक बाइट में 8 बिट्स हैं, ध्यान से, एक बाइट में 8 बिट्स हैं, ऑक्टेट मतलब 8, करेक्ट? ओके, मोनो डाइट्रा टेट्रा पेंटा हेक्सा हेप्टा ऑक्टा नॉन अडीका, तो ऑक्टा मींस 8, एक बाइट में 8 बिट हैं, और एक किलो बाइट में 1024 बाइट्स हैं, एक मेगा बाइट में 1000, यस, बहुत फास्ट बोल रहे हैं, थोड़ा स्लो बोलिए। ओके ओके ओके, 1 किलोबाइट के अंदर 1024 बाइट्स होते हैं, ठीक है, 1 किलोबाइट के अंदर 1024 बाइट्स होते हैं, वेयर एज 1 मेगाबाइट के अंदर 1024 किलोबाइट्स होंगे। ये लिखना चाहे तो लिख भी सकते हैं आप लोग, वैसे आसान ही है, ये सिर्फ 1024 का खेल है। KB, MB, GB, TB, KB का किलोबाइट रहेगा, MB का मेगाबाइट रहेगा, GB का गीगाबाइट है, वेयर TB का टेराबाइट। अभी करंट में जो अगर आप लैपटॉप्स वगैरह परचेस कर रहे होंगे तो आपको पता होगा टेराबाइट के अंदर दे अपलाइट लिटरली वेरी मच इनहांस्ड हार्ड डिस्क अभी आ रही है, 1024 GB का टेराबाइट है, 1024 GB का टेराबाइट है, वेयर एज गीगाबाइट की बात करूं तो 1024 MB का रहता है। अभी तो फोन्स भी कई हंड्रेड्स ऑफ गीगाबाइट तक के पहुंच चुके हैं। रैम रोम फिर से आ चुका है, ये हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके थे। CD, DVD, हाँ DVD के बारे में फिर से बता देता हूं, ये लार्ज कैपेसिटी का रहता है, CD से बहुत ज्यादा हाई फाई जाता है। CD 700 MB अगर की कैपेसिटी का है तो DVD 18 GB तक जाता है, वेयर एज ब्लू रे डिस्क जो आती है, मतलब DVD के जैसे ही दिखते हैं लेकिन वो ब्लू रे मतलब ब्लू कलर के होते हैं समहाउ, उसकी कैपेसिटी अगर आप देखेंगे तो वो 33 GB मैक्स जाती है। ओके, व्हाइल द अदर कैपेसिटी इज द प्रोडक्ट ऑफ द नंबर ऑफ द लेयर्स, उसमें जितनी भी लेयर्स हो, एक लेयर 33 GB की है, यहाँ 27 to 33 बोल रहे हैं लेकिन मैं आपको बोलूंगा कि 33 GB है वो। मेमोरी कार्ड के बारे में आप लोगों को बहुत कुछ पता होगा, इट इज अ टाइप ऑफ फ्लैश मेमोरी विच इज यूज टू स्टोर डेटा इन द डिजिटल कैमरा हो, सेलफोन हो, या फिर MP3 प्लेयर्स वगैरह हो। वैसे अब तो MP3 प्लेयर्स का सवाल ही पैदा नहीं होता, बट स्टिल हाँ MP3 प्लेयर्स में भी मेमोरी कार्ड लगता था उसके अंदर, मतलब उसके अंदर उसका एक सॉकेट होता ही था। USB स्टिक, ये एक डेटा स्टोरेज डिवाइस है, रिलेटिवली इसका कैपेसिटी बहुत हाई होती है, इसकी रिलायबिलिटी हाई होती है, और ये फ्लैश मेमोरी के जैसा है जिसके अंदर डेटा को रिमेम्बर किया जाता है, मतलब उसको स्टोर करके रखा जाता है जब तक उसको, दे डू नॉट नीड इलेक्ट्रिक पावर टू मेंटेन द डेटा इंटीग्रिटी, USB स्टिक। There's a difference between the internal hard disk drive which is embedded in the computer and external hard disk drive which is connected to the computer by using appropriate cable and it is used to transfer data from one computer to another. एक बात समझो, ये USB stick जो बता रहे हैं ना, ये pen drive बोला जाता है हमारी जबान में, पता होगा आपको। USB stick के कई सारे नाम हैं,
इसको पेन ड्राइव भी बोलते हैं, फ्लैश ड्राइव भी बोलते हैं, ठीक है, लिख लो, यूएसबी स्टिक को पेन ड्राइव और फ्लैश ड्राइव दोनों बोलते हैं। अभी हम लोग इनपुट डिवाइसेस देख रहे हैं, तो सबसे पहला इनपुट डिवाइस जो हम लोग सामने आ रहे हुए हैं, माउस। माउस इज एन इनपुट डिवाइस जो फैसिलिटेट करता है विद द ग्राफिकल यूजर इंटरफेस, GUI, ग्राफिकल यूजर इंटरफेस, याद रख लेना। द माउस ट्रांसमिट द हैंड मूवमेंट और स्क्रीन, लाइक मतलब जो कर्सर रहेगा हमारा, स्क्रीन डिस्प्लेस द कर्सर, जिसको हम लोग माउस पॉइंटर बोलते हैं, मतलब माउस को जैसे जैसे हम लोग मूव करेंगे स्क्रीन पे वैसे वैसे कर्सर मूव होता है, ठीक है। उसको मैकेनिकल और ऑप्टिकल दोनों में डिवाइड किया गया विद रिस्पेक्ट टू द ट्रांसफर ऑफ द मूवमेंट, मतलब अगर कोई हार्ड वायर के थ्रू कनेक्टेड है तो मैकेनिकल रहेगा, वेयर एज जो लेजर से कनेक्टेड होगा वो ऑप्टिकल होगा, जिसको हम लोग वायर्ड एंड द वायरलेस बोलते हैं। ट्रैक बॉल, ये मूवेबल नहीं होता, और हैंड मूवमेंट्स आर ट्रांसमिटेड टू द स्क्रीन बाय रोलिंग द बॉल व्हिच इज लोकेटेड ऑन द अपर साइड ऑफ द डिवाइस, आमतौर से हम लोग ये नहीं यूज करते हैं। कीबोर्ड, इट इज यूज्ड फॉर द डेटा एंट्री एंड इशूइंग कमांड, दे कैन बी वायर्ड एंड वायरलेस एज वेल, कीबोर्ड भी पता ही हम लोग सबको। स्कैनर, अभी करंट में तो उतना ज्यादा स्कैनर नहीं चल रहा है बिकॉज ऑफ द यूज ऑफ टेक्नोलॉजी राइट नाउ, बट स्टिल इट इज यूज टू लोड डेटा फ्रॉम द प्रिंटेड मटीरियल इन टू अ कंप्यूटर, द रिजल्ट ऑफ द स्कैनिंग इज एन इमेज, बट विद द स्पेशल प्रोग्राम हम लोग उस टेक्स्ट को लिटरली टेक्स्ट मान सकते हैं या फिर कन्वर्ट कर सकते हैं। अभी जो AI के स्कैनर्स हैं, मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के स्कैनर्स जो हैं, वो पर्सनल अभी तक के इतना हाई फाई नहीं गया हो, क्योंकि कई बार क्या होता है जब कोई चीज स्कैन करते हैं आप और उसको टेक्स्ट में कन्वर्ट करते हैं तो मेजोरिटी ऑफ द टाइम अल्फाबेट्स के अंदर प्रॉब्लम आ जाती है, लेट्स से के वो कैपिटल लेटर और स्मॉल लेटर के अंदर कुछ प्रॉब्लम्स आ जाती है, ठीक है। और बट वो टूल, वो जो सॉफ्टवेयर होता है जो टेक्स्ट को इमेज से रिकॉग्नाइज करता है, उसको क्या बोलते हैं, तो उसको हम लोग बोलते हैं टेक्स्ट रिकॉग्निशन टूल। टच पैड, अभी देखो फोन पे जो मैं लेक्चर ले रहा हूँ ये टच पैड के थ्रू ही ले रहा हूँ, समहाउ लगा अगर स्क्रीन अगर आपको मूव होती दिख रही है दैट इज ओनली बिकॉज ऑफ द टच पैड। आपको पता होगा कि देयर इज लाइक द लिटिल अमाउंट ऑफ द इलेक्ट्रिक करंट द आयोनिक मूवमेंट व्हिच इज टेकिंग प्लेस, और मेरी फिंगर्स में जो आयंस हैं समहाउ, या फिर मैं बोलूँ अलग इलेक्ट्रिसिटी बोलूँ, लिटिल अमाउंट ऑफ द मिली वोल्ट में कुछ वोल्टेज है, वो स्क्रीन से जब तक के कॉन्टेक्ट में नहीं आएगा मेरी स्क्रीन मूव नहीं होगी। इट्स अगर मेरी पेन से ट्राई कर रहा हूँ देखो तो कुछ भी नहीं हो रहा, लेकिन अगर मैं मेरी फिंगर से जैसी ट्राई करूंगा तो स्क्रीन मूव होगी। लाइट पेन, ये हैंड राइटिंग ऑन द स्क्रीन एंड कैन बी यूज्ड एज अ माउस एज वेल। लाइट पेन जो है अभी करंट में बहुत ज्यादा फेमस चल रही है, स्पेशली हमारे जैसे टीचर्स जो हैं जो यूट्यूब पे टीच करते हैं, तो हम लोग क्या करते हैं ये पेन यूज करते हैं और इसके थ्रू अपने लेक्चर्स में हम लोग ऐसे पॉइंटर के तौर पे हम लोग लिख सकते हैं बहुत कुछ यहाँ पर। गो थ्रू, जॉयस्टिक मेनली यूज्ड इन कंप्यूटर गेम्स अनलाइक द माउस। इसके अंदर देखो कैसा होता है पता है क्या, कार के अंदर जो गियर होता है ना वैसा मान लो, इट हैज मेनी बटन्स व्हिच अलाउ द कंट्रोल ओवर द गेम ऑब्जेक्ट्स। माइक्रोफोन, ये माइक नॉर्मली हम लोग इसको बोलते हैं, इट कन्वर्ट साउंड इनटू इलेक्ट्रिकल सिग्नल व्हिच कैन बी स्टोर्ड इन अ कंप्यूटर, इट्स मेनली यूज्ड फॉर द रिकॉर्डिंग साउंड कम्युनिकेशन बिटवीन द प्लेयर इन ऑनलाइन गेम्स, और फिर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग हो या फिर कन्वर्टिंग वॉइस इनटू टेक्स्ट ये कंप्यूटर में हो, वो सब चीजें। वेबकैम, ये कैमरा होता है व्हिच स्टोर्स द वीडियो सिग्नल इन अ फॉर्मेट एप्रोप्रिएट फॉर द वीडियो ट्रांसफर ओवर द इंटरनेट इन रियल टाइम, मतलब लाइव। डिजिटल कैमरा, ये फोटोग्राफ को स्टोर करता है डिजिटल फॉर्मेट में, इट कैन बी डायरेक्टली कनेक्टेड टू द कंप्यूटर एंड फोटोग्राफ कैन बी डाउनलोडेड। इसके अलावा फोटोग्राफ क्वालिटी एक्सप्रेस्ड इन द मेगापिक्सल्स एज वेल, मोर मेगापिक्सल मींस बेटर क्वालिटी ऑफ द फोटोग्राफ, हाउएवर मोर मेमोरी इज ऑक्यूपाइड, जितने ज्यादा मेगापिक्सल हो ना उतना बेटर फोटो आता है, ये हम लोग ऑलरेडी पता ही है। आउटपुट के अंदर मॉनिटर आता है, मॉनिटर इमेज को डिस्प्ले करता है, जो कुछ भी हम लोग कीबोर्ड पे या फिर माउस के थ्रू हम लोग इनपुट डिवाइस से जो कुछ भी डेटा इनपुट कर रहे हैं उसको प्रोसेस हो गया, आउटपुट हम लोग को मॉनिटर पे ही दिखाई देता है। वर्किंग ऑन अ कंप्यूटर विदाउट मॉनिटर विड बी इनकंसीवेबल, मतलब वो पॉसिबल है ही नहीं, मॉनिटर अगर नहीं रहा आपके पास CPU है, माउस है, कीबोर्ड है, सारी चीजें हैं, वो कंप्यूटर किसी काम का नहीं है। हाँ, अगर एक काम कर सकते हो, अगर आप उसको डायरेक्टली प्रोजेक्टर से कनेक्ट कर देते हो CPU को, तो आपको स्क्रीन पे सब कुछ दिखाई देगा जो मॉनिटर पे दिखाई दे सकता था, ठीक है। ओके, CRT मॉनिटर जो कि अभी मार्केट में बहुत लंबे समय से रुके हुए हैं, और टेक्नोलॉजी दे आर पुशिंग देम आउट, दे आर बेस्ड ऑन द कैथोड ट्यूब टेक्नोलॉजी। अभी करण में LCD आया, लिक्विड क्रिस्टलाइन डिस्प्ले, सो लिक्विड क्रिस्टल टेक्नोलॉजी। CRT मॉनिटर के कंपैरिजन में LCD जो है ये कम इलेक्ट्रिसिटी लेते हैं, रेडिएशन को इमिट नहीं करते, हमको स्पेक्स नहीं पहनने पड़ते हैं उस PC को यूज करते टाइम पे अल्ट्रा वायलेट रेडिएशन को अवॉइड करने के लिए,
उनकी प्राइस लेकिन हाई जाएगी. अब देखो अच्छा है तो हाई जानी है ना. However, due to the smaller dimension, more attractive designs and the good picture quality मिलती है हम लोगों को LCD के अंदर. Projector, ये OHP वगैरह के भी, मतलब projector कई सारे different type के आते हैं. Overhead projector जो fixed होते हैं अपनी जगह पे, या फिर आप कुछ ऐसे projectors होते हैं जिनको हम लोग move कर सकते हैं easily. So we can go through those cases as well. Printer की बात करूं तो this is a device which is used for printing data. एक कंप्यूटर से एक पेपर के ऊपर अगर हम लोग, मैं कुछ भी काम कर रहा हूँ पीसी में, मुझको उसका डॉक्यूमेंट स्टोरेज चाहिए, उसकी हार्ड कॉपी चाहिए, तो मैं प्रिंटर से उसको प्रिंट कर सकता हूँ. ठीक है, लोकल प्रिंटर एंड नेटवर्क प्रिंटर अलग अलग होते हैं. लोकल प्रिंटर जो है वो एक ही कंप्यूटर से वो कनेक्टेड रहेगा, लेकिन नेटवर्क प्रिंटर जो है ये नेटवर्क के थ्रू कनेक्टेड होगा. आप किसी और पीसी पे प्रिंट दो आपके प्रिंट से विदाउट कोई हार्ड कनेक्शन, मतलब समहाउ लाइक आई विल बी गोइंग थ्रू विदाउट कोई वायर का कनेक्शन के, डायरेक्ट अगर प्रिंट बाहर आ रही है वो वाईफाई से कनेक्ट करते हैं उसको, तो उसको हम लोग नेटवर्क प्रिंटर बोलते हैं. ओके, गो थ्रू. डॉट मैट्रिक्स है, लेजर है, इंक जेट है, थर्मल प्रिंटर है, प्लॉटर है, अभी तो 3D प्रिंटर्स भी आ गए हैं. डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर, ये ओल्डेस्ट था, लोवेस्ट प्राइस ऑफ द प्रिंट पर पेज, दे आर स्लो बट वो बहुत सारी नॉइज कर वाइल प्रिंटिंग एंड दे आर मोस्टली अप्रोप्रिएट फॉर प्रिंटिंग टेक्स्ट वगैरह, सिर्फ टेक्स्ट वगैरह कोई प्रिंट करने का काम करते थे डॉट मैट्रिक्स. लेजर प्रिंटर अभी है हमारे पास. ये टेक्नोलॉजी के बात करूं अगर मैं तो फोटोकॉपी डिवाइसेस बोल सकते हैं. एक्सेप्शनल प्रिंट क्वालिटी है, बहुत अच्छा क्वालिटी है, स्पीड बहुत अच्छी है, आवाज नहीं करते ज्यादा. लेजर प्रिंटर्स आर देयर हाई प्राइस एंड हाई प्राइस ऑफ टोनर्स भी बहुत ज्यादा कॉस्टली रहते हैं समहाउ. इंकजेट प्रिंटर, ये हाई प्रिंट क्वालिटी शो करते हैं आपको बट लेजर के सामने थोड़े से लोअर क्वालिटी के रहेंगे, आवाज नहीं करते. बट इंक प्राइस थोड़ा, स्पेशली कलर इंक कैन कॉस्ट एज मच एज द प्रिंटर इटसेल्फ, तो इस वजह से मैं आपको नहीं सजेस्ट करूंगा कभी भी इंकजेट प्रिंटर को परचेस करने के लिए. प्लॉटर, ये प्रिंटिंग लार्ज ड्राइंग समहाउ A0 साइज, दे आर एक्सट्रीमली एक्सपेंसिव एंड यूज फॉर प्रोफेशनल पर्पस सच एज डिजाइनिंग फर्म्स हो, आर्किटेक्ट वगैरह यूज करते हैं प्लॉटर्स को. थर्मल प्रिंटर, ये नेम सजेस्ट करता है, ये लीव करता है प्रिंट ऑन द पेपर बाय यूटिलाइजिंग हीट. They use the paper sensitive to heat, feature all small dimension and they are quite while printing and relatively cheap. Ye use hote hain printing receipts or they are called POS printer. They are used as calculator printer due to their small dimension. Chalo, ab aate hain hum log next topic taraf. Isko software bolte hain. Software ke andar zyada nahi detail mein jaunga main. Aapko teen softwares bata raha hu yahan pe. Linux, Windows, Mac. Yahi teen ekdam best chal rahe hain abhi. लाइनक्स का मसला ये है कि लाइनक्स एक फ्रीवेयर है. फ्रीवेयर का क्या मतलब है? फ्रीवेयर का मतलब ये है उसको कोई भी यूज कर सकता है. अभी मैंने लैपटॉप परचेस किया तो मुझे लाइनक्स उसमें इंस्टॉल करके दिया उन्होंने. अब जो चीज फ्री होती है उसका उसके अंदर वो क्वालिटी नहीं होती जो चीज आप प्रोप्राइटरी सॉफ्टवेयर के थ्रू ले सकते हैं. मतलब आप उसको ओन करेंगे जब आप पैसे देते हैं तो तब उसके अंदर काफी कुछ आपको फीचर्स मिल सकते हैं. उबंटू एक अच्छा सॉफ्टवेयर है, आप उसको गो थ्रू कर सकते हैं लाइनक्स के अंदर. याद रखना मेरे CSIR के टाइम पे क्वेश्चन आया था कि भाई उबंटू क्या है, तो मुझे अच्छे से याद है उबंटू एक फ्रीवेयर है तो आपको भी पता होना चाहिए. विंडोज के अंदर आपको XP है, विस्टा है, 7 वगैरह एक्सेट्रा एक्सेट्रा 10 है अभी. मैक OS के अंदर आपको चीता, पैंथर, स्नो लेपर्ड वगैरह नाम मिलते हैं. यू कैन गो थ्रू. मैकबुक बोला जाता है उसके लैपटॉप को. एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर वगैरह, एप्स आपको मुझसे बेटर पता होगा ये सब एप्स क्या होते हैं. यूटिलिटी सॉफ्टवेयर, कई सारी चीजें. अभी देखो हम लोग जो मीटिंग ले रहे हैं वो भी बेसिकली एक ऐप के थ्रू ही ले रहे हैं. करेक्ट, सो गो थ्रू. टेक्स्ट प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर की जस्ट अभी बात की थी हमने. स्प्रेडशीट कैलकुलेशन के भी सॉफ्टवेयर्स इवन आ चुके हैं. इवन लाइक एक्सेल को कैसे डील करना है उसके भी सॉफ्टवेयर्स हैं. समहाउ लाइक शायद से आपको यकीन ना है बट स्टिल है ऐसी चीजें, बहुत सारी चीजें. ओके, प्रोग्राम विच फैसिलिटेट द इजियर कंप्यूटर एक्सेसिबिलिटी. इसके अंदर स्टार्ट मेन्यू, ऑल प्रोग्राम, एक्सेसरीज, ईज ऑफ एक्सेस, ये चीजें मिलेंगी. देखो आपके सामने जो है ये ऑन स्क्रीन कीबोर्ड है और ऊपर जो है मैग्नीफायर, इसके अंदर आपको मैक्सिमाइज करो, क्लोज करो, मिनिमाइज करो, ये सारी चीजें आपको पता ही होंगी. ऑन स्क्रीन कीबोर्ड में अगर आप देखते हैं तो सेकेंड रो में से, ऊपर से सेकेंड रो में अगर आप देखते हैं तो QWERT, इसके बाद Y होना चाहिए. पता है क्या क्यों? क्योंकि उस कीबोर्ड को हम लोग QWERTY कीबोर्ड बोलते हैं. QWERTY कीबोर्ड. ओके, हाँ, नेटवर्क मतलब एक कंप्यूटर को दूसरे कंप्यूटर से कैसे कनेक्ट कर सकते हो. LAN, अभी आप किसी कॉलेज में किसी ऑफिस में जाते हो तो वहां पर सारे कंप्यूटर एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं और वो कैसे कनेक्टेड होंगे? वो सब LAN के थ्रू कनेक्टेड होते हैं, लोकल एरिया नेटवर्क.
एक ऐसा नेटवर्क होता है जो रिलेटिवली स्मॉल जियोग्राफिकल एरिया में, मतलब एक रूम में, एक क्लास में इतनी एरिया को कवर करता है, या फिर एक बिल्डिंग को कवर कर लेता है बहुत हो गया तो। डब्ल्यू लैन जो होता है ये वायरलेस लोकल एरिया नेटवर्क होता है, ये काफी एज कम्पेयर टू लैन काफी बड़ा सा रीजन एक्वायर कर सकता है, जैसे कि समझो पूरी की पूरी फॉर्म के अंदर सारे कंप्यूटर्स कनेक्टेड होंगे एक दूसरे से। बट वैन जो है वाइड एरिया नेटवर्क, ये लार्ज जियोग्राफिकल एरिया के थ्रू चलता है, ठीक है, इट कनेक्ट्स अ ग्रेट नंबर ऑफ कंप्यूटर्स एंड लोकल नेटवर्क। ओके, अब मैं जा रहा हूं मेरे प्रॉपर टॉपिक की तरफ, आईसीटी इन एवरीडे लाइफ। अभी एवरीडे लाइफ देखो, आईसीटी मैं फिर से पढ़ के सुनाता हूं आपको, इट इंक्लूड्स ऑल टेक्निकल मींस दैट आर यूज्ड फॉर हैंडलिंग इंफॉर्मेशन एंड फैसिलिटेटिंग द कम्युनिकेशन, इंक्लूडिंग द कंप्यूटर नेटवर्क हार्डवेयर, कम्युनिकेशन लाइंस और नेसेसरी सॉफ्टवेयर। ICT is comprised of information technology, telephone, electronic media and all type of process. देखो, IT information information technology and CT communication technology. तो CT के अंदर बेसिकली क्या होता है, मैं आपको बोलता हूँ, let's say telemarketing, पता है आपको telemarketing बोलो या फिर normal phone call बोलो, तो communication technology और information technology को अगर merge करूँ मैं, तो यहाँ पर मुझे कई सारी extra चीजें मिल जाएंगी, जैसे कि ई कॉमर्स में क्या रहते हैं, इट अलाउज द कस्टमर टू ब्राउज एंड परचेज द प्रोडक्ट ऑनलाइन। अभी हम लोग ऑनलाइन बहुत सारी चीजें ऑर्डर कर सकते हैं, वो क्यों कर पाते हैं, बिकॉज ऑफ द यूज ऑफ ICT। ई बैंकिंग, टू हैव कंट्रोल ओवर देयर अकाउंट्स, वी बैलेंस देख लो, ट्रांजेक्शन पिछले 5 मिनट ट्रांजेक्शन देख लो, लास्ट 5 ट्रांजेक्शन पता चल जाएंगे आपको, प्लस एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में ट्रांजेक्शन डायरेक्टली आप अमाउंट ट्रांसफर कर सकते हैं विदाउट विजिटिंग द बैंक ब्रांच, करेक्ट। आप क्रेडिट पेमेंट कर सकते हैं, शॉपिंग वाउचर्स मोबाइल के बहुत सारे मिल रहे हैं अभी। बेनिफिट्स क्या है इसके, बोलो, इसके बेनिफिट्स हम लोगों को यहाँ पे मिलते हैं कि टाइम, समहाउ आई विल बी गोइंग थ्रू लाइक दैट, इफ आई विल बी गोइंग थ्रू द कोड द टाइम इज मनी, तो लिटरली लाइक द ई बैंकिंग हैज हेल्प मी अलॉट टू सेव माई टाइम, वी शुड बी अदरवाइज बी स्पेंड वेटिंग इन द लाइन एंड क्यूज, समहाउ ATM के बाहर आप क्यूज देखते हैं, बट स्टिल अभी टाइम ऐसा आ चुका है कि लिटरली आई विल बी गोइंग थ्रू कि हम लोग बहुत ज्यादा अमाउंट ट्रांसफर कर सकते हैं एज कम्पेयर टू बैंक में जाके लाइन में लग के पैसे निकाल के ला के सामने वाले बंदे को, तो डायरेक्ट उसके अकाउंट में यू विल बी ट्रांसफरिंग द अमाउंट। ई गवर्नमेंट, ओके, इट इज यूज ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी टू प्रोवाइड बेटर पब्लिक एक्सेस। कैसे, अभी देखो कई सारी हमारी गवर्नमेंट की बहुत सारी वेबसाइट्स हैं जिसके अंदर हम लोग डायरेक्टली अपने आधार कार्ड को, पैन कार्ड को लिंक कर सकते हैं, इवन कई सारी चीजों के लिए अप्लाई कर सकते हैं, इवन ड्राइविंग लाइसेंस के लिए हम लोग अभी ऑनलाइन अप्लाई करना पड़ता है, और अभी तो कई सारी फैसिलिटीज ऐसी मिल गई हैं कि इलेक्शन का मतलब वोटर कार्ड के लिए भी हम लोग ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं, और हम लोग को वहीं पर ऑनलाइन सर्टिफिकेट जनरेट होकर मिल जाता है, उसके बाद हार्ड कॉपी बाद में आती है पोस्ट से। ई लर्निंग, इट कंसिस्ट ऑफ ऑल फॉर्म ऑफ द लर्निंग एंड द नॉलेज ट्रांसफर दैट आर बेस्ड ऑन द इलेक्ट्रॉनिक टेक्निक। अभी आप जो कर रहे हैं ना वो ई लर्निंग ही कर रहे हैं, समहाउ मैं बोलूं तो मैं ट्वाइस लर्निंग कर रहा हूँ, समहाउ टीचिंग इज ट्वाइस लर्निंग, तो हम लोग बेसिकली वही काम कर रहे हैं यहाँ पे। के एडवांटेजेस इसके, सबसे पहली चीज ये कुछ नहीं देखते, टाइम क्या है, प्लेस कहाँ है, मैं कहाँ हूँ, स्टूडेंट्स कहाँ है, समहाउ यहाँ पर मैं अगर एक क्लास में लेक्चर लेने जाऊँ तो मैक्सिमम 50, 60, 70, 80, 90, 100 अगर स्टूडेंट्स हो, उससे ज्यादा स्टूडेंट्स को मैं नहीं टीच कर पाऊंगा, मेरी कैपेसिटी नहीं रहेगी उतनी। बट ई लर्निंग के थ्रू हम लोग एक काम कर सकते हैं, एट द सेम टाइम लाइक हंड्रेड्स ऑफ द स्टूडेंट्स कैन ज्वाइन आवर प्लेटफॉर्म एंड दे कैन लिटरली स्टडी, करेक्ट। अवेलेबिलिटी ऑफ एजुकेशन बहुत ज्यादा हो चुकी है ई लर्निंग की वजह से, आप यूट्यूब ओपन कीजिए, उसके अंदर आप एक टॉपिक डाल दीजिए, लेट्स से फॉर एग्जाम्पल अगर आप सिर्फ इतना लिख दीजिए CSIR UGC नेट, आपको हंड्रेड्स ऑफ वीडियोस मिल जाएंगे उसके ऊपर, अगर आप लिटरल एग्जाम क्वालिफाई करना चाहते हैं तो आप उसकी बहुत ज्यादा हेल्प ले सकते हैं, बहुत मतलब बहुत ज्यादा। अभी देखो साउथ इंडिया में, आई गेस मुझे एग्जैक्ट नहीं पता, बट चेन्नई में शायद से किसी कुली ने UPSC क्वालिफाई कर दिया, तो उनसे पूछा कि आपने कैसे क्वालिफाई किया, तो वो लाइक के देखो रेलवे स्टेशन पे वाईफाई फ्री था एंड आई हैड अ पेयर ऑफ हेडफोन्स समा, और मेरे पास एक फोन था तो मैं हेडफोन से कंटिन्यूअसली लेक्चर सुनता रहता था और मैं एग्जाम में ऑप्ट अटेम्प्ट किया मैंने और क्वालिफाई हो गए, यू कैन गो थ्रू। कॉस्ट ऑफ एजुकेशन बहुत कम हो चुका है ई लर्निंग की वजह से, उसके अलावा हम लोग को ऑडियो विजुअल इन्वायरमेंट मिल सकता है, मल्टीमीडिया इन्वायरमेंट जिसको वीडियो ऑडियो टेक्स्ट वगैरह बोलते हैं हम लोग, सो यू कैन गो थ्रू।
टेली वर्किंग, क्या फायदा है टेली वर्किंग का? तो इट रिड्यूस द यूटिलिटी कॉस्ट एंड इंप्लॉइज ट्रांसपोर्टेशन रीइंबर्समेंट. इसके अंदर क्या हो सकता है, इंप्लॉय को इधर उधर ट्रांसपोर्टेशन के पैसे नहीं देने पड़ेंगे आपको, यूटिलिटी के कॉस्ट के पैसे नहीं देने पड़ेंगे, और प्लस ट्रैवलिंग का टाइम भी नहीं जाएगा. मैंने अभी बोला ना टाइम इज मनी, तो रिड्यूस्ड टाइम फॉर ट्रैवलिंग टू एंड फ्रॉम द वर्क प्लेस. अडेप्टिंग द वर्किंग कंडीशन से भी फर्क नहीं पड़ता, हम लोग एकदम फ्लेक्सिबल हैं, कभी भी कहीं भी कोई भी लेक्चर ले सकते हैं, हम लोग लेक्चर अटेंड कर सकते हैं. पॉसिबिलिटी ऑफ वर्किंग इन द कन्वीनियंस ऑफ द पर्सन होम, घर से भी काम कर सकते हैं, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, वर्क फ्रॉम होम. लोअर स्ट्रेस लेवल, कोई स्ट्रेस नहीं रहने वाला है, प्रोवाइड देयर इज अ गुड ऑर्गेनाइजेशन एंड द कोऑर्डिनेशन रहेगा, फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन बिटवीन द एम्प्लॉय कंस्टेंट रहेगा. एक्सेलेंट सॉल्यूशन फॉर द पीपल विद डिसेबिलिटीज, या फिर जो स्पेशली एबल्ड लोग होते हैं वो भी यहाँ पर लेक्चर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर वो खुद लेक्चर प्रेजेंट कर सकते हैं. फिजिकली आइसोलेट रहता है बंदा, आप एक अपने अपने घर पे से लेक्चर ले सकते हैं, अपने रूम में से लेक्चर ले सकते हैं, क्लास में हैं आप क्लास से लेक्चर ले सकते हैं, आप अपने ऑफिस में हैं वहां से आप लेक्चर अटेंड कर सकते हैं, या फिर गो थ्रू जो भी आप जहां भी जिस भी फील्ड में काम करेंगे. टेली वर्किंग के अंदर बेस्ट चीज ये है कि आप अनडिस्टर्ब्ड काम करेंगे, आपको कोई डिस्टर्ब करने वाला नहीं है. अब प्रॉब्लम्स कुछ, इट इज नॉट सुटेबल, आई डोंट नो फॉर होम इट इज नॉट सुटेबल, बट स्टिल इट इज सुटेबल फॉर मी, लाइक इट वर्क्स एवरी टाइम फॉर मी. लेस अपॉर्चुनिटी फॉर एडवांसमेंट ड्यू टू लैक ऑफ ट्रेडिशनल वर्टिकल हायरार्की इन द कंपनी, हाउएवर हॉरिजॉन्टल हायरार्की इज क्रिएटेड. मतलब इसके अंदर कैसे है कि वर्टिकल हायरार्की विल बी समथिंग एम्प्लॉयर एम्प्लॉय मैनेजर एचआर बॉस, ये वर्टिकल हायरार्की. इसके अंदर क्या होगा, सारे एक ही लेवल पे आ जाते हैं, बट एवरीवन हैज देयर ओन ड्यूटीज एंड ऑब्लिगेशंस. लेस इम्फोसिस ऑन द टीम वर्क, इसके अंदर टीम वर्क का कोई कंसेप्ट नहीं रहेगा, सब एक दूसरे के ऊपर काम डाल भी सकते हैं चाहो तो, इसके ऊपर उसके ऊपर, लिटरली यू कैन गो थ्रू. टीम वर्क के अंदर क्या होता है कि एक को एक काम दिया जाए, दूसरे को दूसरा काम दिया जाए, तीसरे को तीसरा काम दिया जाए. आप क्या करेंगे, अगर आपको वर्क फ्रॉम होम बोला हुआ है तो आप कुछ भी एक्सक्यूज दे सकते हैं कि भाई ये प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम है, और ये हाँ इतना थोड़ा है. हम लोग भी जब टीम में काम करते हैं ऑनलाइन, जब हम लोग हमारी टीम जब काम करती है ऑनलाइन, तो उस टाइम पे प्रॉब्लम आती है कि किसी ना किसी मेंबर का कोई ना कोई रीजन रहता है, जो कि हम लोग को स्टूपिड भी लगता है, बट स्टिल कई बार समा वो भी, तो कई बार ऐसा होता है कि टीम वर्क प्रॉपर काम नहीं कर पाती. हाँ अगर आप फ्रीलांसर काम करते हैं, फ्रीलांसर समझता है, फ्रीलांसर का मतलब ये होता है कि आप अकेले काम करते हैं और किसी भी एक प्रॉपर इंस्टीट्यूट से बाउंड नहीं है, तो उस टाइम पे आप बहुत अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं, बहुत अच्छा. ठीक है, अब देखो टीम वर्क में क्या प्रॉब्लम होती है. ईच टीम मेंबर डिपेंड्स ऑन अदर टू परफॉर्म देयर टास्क, जैसे कि प्रोग्रामर फ्रॉम ऑस्ट्रेलिया वर्क्स इन अ टीम विद द डेवलपर फ्रॉम क्रोशिया आयरलैंड एंड अमेरिका ऑन ए सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट. इन मोस्ट केसेस कोऑर्डिनेटर ट्रैवल्स और उसका फंक्शन कोऑर्डिनेशन अमंग द पेरेंट कंपनी. Client and the programmer coordinator, whether by visit or otherwise, have clients demand, organizes them on the program. अभी देखो मेरा एक मेरा roommate था, वो USA की कंपनी में काम करता था यहीं से, तो उसको रात में 10 बजे login करना पड़ता था, क्योंकि उधर तब सुबह होती है, तो उस टाइम पे वो login करता था, रात भर वो clients को handle करता था, तो somehow ये थोड़ा सा problematic है, but still काम चल जाता है. Okay, email है, IM है, VOIP है, somehow blogs वगैरह, podcast है, इनके full form देखते. Email, the transmission of text messaging via internet using the attachment. The user can exchange files like image, multimedia, documents, वगैरह. ये consist होते हैं at signal, ठीक है? At sign, जिसको हम लोग at the rate of भी बोलते हैं. और उसके बाद एक domain name बनता है. जैसे यहाँ पर लिखा हुआ markmarik@itdesk.info. उसका नाम है Mark Marik या Marich, जो भी हो. It is a username और itdesk.info जो है वो domains का नाम है. IM का मतलब होता है इंस्टेंट मैसेजिंग. एग्जांपल्स याद रखना, IM की एग्जांपल्स याद रखना काम आएंगे. इंस्टेंट मैसेजिंग एक्सचेंज और रियल टाइम कम्युनिकेशन के काम करता है ये, टेक्सचुअल कम्युनिकेशन और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग. इसके अंदर विंडोज लाइव मैसेंजर है, स्काइप है और गूगल टॉक वगैरह है. VOIP की बात करो तो वॉइस ओवर इंटरनेट प्रोटोकॉल, ये टर्म है टेक्नोलॉजी की, दैट इनेबल्स द डिजिटलाइजेशन द ट्रांसफर ऑफ द साउंड ओवर द इंटरनेट. और ये इनेबल करता है साउंड कम्युनिकेशन विच आर मच लाइक द टेलीफोन कॉल. शॉर्ट में बोलू तो VOIP प्रोटोकॉल इनेबल करता है ऑडियो वीडियो कम्युनिकेशन बिटवीन यूजर्स. RSS, इट इज अ रियली सिंपल सिंडिकेशन, ये वेब फॉर्मेट का सेट है विच इज यूज बाय द वेब पेजेस, जो कि कॉन्स्टेंटली अपडेट होते रहते हैं, इंफॉर्मेशन हो, आर्टिकल्स हो वगैरह, उसको पब्लिश करने का काम करते हैं.
appropriate software, read new titles and access the new summaries. User can with appropriate software obtain news from various portals. Blog, वे ब्लॉग था असल में, ब्लॉग हुआ फिर अभी वीलॉग चल रहे। तो ब्लॉग इज अ फॉर्म ऑफ इंटरनेट मीडिया विच यूजर्स कैन रीपोस्ट और राइट देयर ओपिनियन ऑन अ टॉपिक। ब्लॉग का याद रखना क्या रहता है, कहीं पर भी वो किसी भी चीज के बारे में लिख भी सकते हैं और किसी और की चीज कॉपी करके पोस्ट भी कर सकते हैं। इट कैन बी पर्सनल, थीमेटिक और इन द फॉर्म ऑफ जर्नल्स एज वेल। ब्लॉग पॉपुलर हो चुके हैं क्योंकि एंड यूजर डू नॉट नीड टू हैव एडवांस कंप्यूटर नॉलेज। वो सिर्फ सामने आप उस साइट पे चले जाओ, किसी का भी साइट पे चले जाओ ब्लॉग की। ब्लॉगिंग हैज ग्रेटली फैसिलिटेटेड द एक्सचेंज ऑफ इंटरेस्ट। पॉडकास्ट देख लेते हैं। पॉडकास्ट बेसिकली पर्सनल ऑन डिमांड ब्रॉडकास्ट कहलाता है। ये डिजिटल फाइल है जिसके अंदर हम लोग ऑडियो वीडियो रिकॉर्ड करते हैं और इसको फिर इंटरनेट के ऊपर डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं। लेट्स से मैंने अभी एक रियल लाइफ एग्जांपल दी, पॉडकास्ट आमतौर से अभी यूट्यूब पे बहुत फेमस है। सोशल नेटवर्क की बात करते हैं तो फ्री ऑनलाइन सर्विसेज होती हैं जहां पर हम लोग अपने अकाउंट्स को क्रिएट कर सकते हैं। और सम ऑफ द मोर पॉपुलर सोशल नेटवर्क जैसे कि माई स्पेस, फेसबुक है, ट्विटर है, गूगल प्लस वगैरह है, ये सब बहुत फेमस है। इसमें से सबसे फेमस अगर आप देखने वाले हैं तो फेसबुक अंदर ट्विटर माने जाएंगे। फोरम, ये एक ऐसी सर्विस होती है जो यूजर को एक्सचेंज ओपिनियन करने के अलाउ करती है। इट कैन बी कंपेयर टू द बुलेटिन बोर्ड विच पार्टिसिपेंट लीव देयर मैसेज व्हाइल अदर लीव देयर कमेंट्स। जैसे हम लोग कमेंट्स वगैरह करते हैं वो फोरम के थ्रू कर रहे हैं, रेडिट है, टेड कन्वर्सेशंस वगैरह है। MMO, मैसिव मल्टीप्लेयर ऑनलाइन, ये नेटवर्क गेम्स होते हैं जो लार्ज नंबर ऑफ प्लेयर्स वाया द इंटरनेट के थ्रू प्ले किए जाएंगे। सब जीनर्स ऑफ MMO जो है, MMORPG है जिसको हम लोग बोलते हैं रोल प्लेइंग गेम। ये अभी करंट में वो PUBG वगैरह उधर सब चल रहे हैं, वो इसके थ्रू चलते हैं। क्या है वो? MMORPG। चैट रूम, ये एक वेब पेज है जो अलाउ करता है रियल टाइम इंफॉर्मेशन एक्सचेंज को। अनलाइक द इंस्टेंट मैसेजिंग राइटिंग सॉफ्टवेयर, इट डज नॉट रिक्वायर द कंप्यूटर इंस्टॉलेशन, ओनली अ वेब ब्राउजर एंड द इंटरनेट कनेक्शन विल डू। पिक्चर फोटोग्राफ एक्सचेंज सर्विसेज है, फोटो बकेट है, फ्लिकर है, लो मतलब बहुत सारी चीजें हैं। बट इसके अंदर मैं आपको बेस्ट बताऊंगा, फ्रेंकली बोलूं तो फोटोज को अगर सेव करना है तो जीमेल पे भी सेव किए जा सकते हैं वो, विदाउट शेयरिंग देम टू एनीवन। आप खुद का मेल आईडी वहां पे टू में भी खुद का मेल आईडी डाल दो, काम हो जाएगा। चलो अभी वो बात निकली तो मैं वो भी बोल देता हूँ आपको। देखो जीमेल में आपको CC और BCC मिलता है ना, इसके फुल फॉर्म पूछता है वो। CC मतलब कार्बन कॉपी और BCC मतलब ब्लाइंड कार्बन कॉपी, ठीक है। CC मीन्स कार्बन कॉपी एंड द BCC मीन्स ब्लाइंड कार्बन कॉपी। अभी हेल्थ इफेक्ट के आगे आते हैं हमारे एसिडिटी की वजह से, तो एर्गोनॉमिक्स बोल रही है, स्टडीज पीपल एंड द ऑब्जेक्ट दैट सराउंड देम इन ऑर्डर टू प्रोवाइड सॉल्यूशन एंड गाइडेंस ऑन हाउ टू अडैप्ट दोज आइटम टू द ह्यूमंस। तो पहली बात तो स्प्रेन, अभी देखो बैठे बैठे रहने की वजह से क्या होता है, डिसलोकेशंस हो रहा है, रिपीटेटिव स्ट्रेन इंजुरी हो रही है। इसके अंदर एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज आती है, देखो कंप्यूटर जो कंटिन्यूअसली यूज करते हैं उन लोगों के लिए बोलूंगा, इसको बोलते हैं स्पॉन्डोलाइटिस, सर्वाइकल स्पॉन्डोलाइटिस। ओके, इम्प्रॉपर यूज ऑफ आर्टिफिशियल लाइट, लाइट अमाउंट और लाइट डिरेक्शन। इट ऑल्सो हैज अ सिग्निफिकेंट इम्पैक्ट ऑन द हेल्थ एज इट मे ऑल्सो लीड टू द विजन इम्पेयरमेंट एज वेल। ISO का एर्गोनॉमिक रिक्वायरमेंट फॉर द ऑफिस वर्क इज विजुअली डिस्प्लेड टर्मिनल्स। अब इसके अंदर क्या है, पुअर लाइटिंग कंडीशन में क्या होगा, ए पर्सन गेट्स टायर्ड इजिली, आईज हर्ट, टीयर, हेडेक फ्रॉम एंड अननेसेसरी स्ट्रेन वगैरह। तो नोटिसेबल ड्रॉप इन द प्रोडक्टिविटी अकर्स, ऑल्सो इट कैन रिजल्ट इन परमानेंट विजुअल इंपेयरमेंट, हमेशा के लिए भी विजुअल इंपेयरमेंट हो सकती है। इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू हैव एन एडिक्वेट लाइटिंग वेदर एट होम या फिर ऑफिस में। अभी रेगुलर इक्विपमेंट अरेंजमेंट के अंदर मॉनिटर मस्ट बी केप्ट अवे फ्रॉम द आईज, कितने दूर, देखो ये लिख लेना कितनी दूर होना चाहिए मॉनिटर, तो 50 सेंटीमीटर दूर, मतलब 20 inches ऑलमोस्ट। कीबोर्ड मस्ट बी प्लेस्ड इन फ्रंट रिस्ट आर इन स्ट्रेट पोजीशन, मतलब आपके हाथ जो है उस वो स्ट्रेट पोजीशन में होने चाहिए, तब आप कीबोर्ड यूज करना चाहिए, फ्रंट रिस्ट आर इन स्ट्रेट पोजीशन। माउस मस्ट बी लोकेटेड नेक्स्ट टू द कीबोर्ड, द फोरआर्म पैरेलल विद द डिस्क। आपको पता होगा शायद से, जो लोग कंटिन्यूअसली माउस डील करते हैं ना, माउस हैंडल करते हैं, तो उनका जो पाम होता है, पाम का लोअर पोर्शन मतलब लोअर जो बोन होती है हमारी, वो पूरी ब्लैक हो जाती है यूज कर करके। मतलब जब आप एक फोटो है, बिल गेट्स का फोटो है मेरे ख्याल से, उसके अंदर वो मीटिंग में कुछ बोल रहे हैं और सारे लोगों ने इसे हैंड रेस किया हुआ है, तो सबकी जो पाम की लोअर बोन जो है ना नीचे वाली,
मतलब थंब के एकदम अपोजिट में लोअर साइड में जो बोन होती है वो एकदम ब्लैक हुई है क्योंकि कंटिन्यूअसली माउस यूज करने की वजह से। चेयर शुड बी एडजस्टेबल विथ आर्म रेस्ट। हाँ अभी तो बहुत सारी एडजस्टेबल चेयर्स आ चुकी हैं। रिकमेंडेशन क्या रहेगा, तो टेक रेगुलर ब्रेक फ्रॉम वर्क, गेट अप एंड वॉक, ऑफ्टन चेंज पोजिशन 5 to 10 minutes एवरी आवर। मैं बीइंग एज अ बायोलॉजिस्ट आपको एक बात बताता हूँ कि एक ही पोजिशन में बैठे रहने की वजह से क्या प्रॉब्लम होगी, आपके बॉडी के अंदर जो लिम्फ है पूरा, लिम्फ ब्लड के जैसा होता है बट ब्लड नहीं होता, ये व्हाइट कलर का होता है, इसके अंदर आरबीसीज नहीं होती, ब्लड में से आरबीसी निकालो तो लिम्फ बनता है, ये ना ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से धीरे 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 हमारे फीट में ये जमा हो जाते हैं। देखो कभी भी हम लोग लॉन्ग ट्रैवल करते हैं, 5-6 घंटे का कोई अगर ट्रैवलिंग कर रहे हैं तो हम लोग के शूज में पैर नहीं जाते, पता है, तो क्यों होता है, क्योंकि हमारे जो फीट है वो सोलन अप हो जाती है। तो क्या करना है पता है क्या, जब भी पीसी यूज कर रहे हो ना, एक 10-15-20 मिनट के बाद ना उठ के एक 2 मिनट की वॉक लेके वापस आ जाइए, आप एकदम रिफ्रेश भी हो जाएंगे, यहाँ पर लिखा भी है, प्लस आपको लिम्फ एक्यूमुलेशन नहीं होगा फीट में क्योंकि उससे कुछ प्रॉब्लम हो सकती है, आमतौर से तो नहीं होती बट हो सकती है। एक्सरसाइज रेगुलरली, रिलैक्स आईज बाय लुकिंग इनटू द डिस्टेंस एवरी 20 मिनट, मतलब सिर्फ पीसी पे नजर नहीं हो, और रेस्ट आर्म्स एवरी 15 मिनट्स। सो हम समहाउ एनवायरमेंटल इम्पैक्ट के अंदर मैं बहुत ज्यादा नहीं बोलना चाहूंगा क्योंकि वो कुछ उतनी खास बात नहीं। प्रिजर्वेशन ऑफ इंफॉर्मेशन, कॉन्फिडेंशियलिटी, इंटीग्रिटी एंड अवेलेबिलिटी के बारे में 1-2-3 लाइन बोलते हैं, मेरा लेक्चर रैप कर देते हैं। यूजर ऑथेंटिकेशन क्या, इट ऑल्सो इन्वॉल्व यूजर आइडेंटिफिकेशन, सो इंडिविजुअल कैन गेन एक्सेस टू द सर्टेन डेटा। अभी जो हमारा आईपी एड्रेस वगैरह है जो ट्रैक किया जाता है, वो इसीलिए ट्रैक किया जाता है हमारे इंडिविजुअलिटी को मेंटेन रखने के लिए, और समहाउ आई बी गोइंग थ्रू डेटा सिक्योरिटी के लिए। फायरवॉल, ये याद रखना, फायरवॉल पे क्वेश्चन आते हैं, हर बार आता है, हर बार। इट इज अ सॉफ्टवेयर दैट इज यूज्ड टू कंट्रोल ऑथराइज्ड एक्सेस एंड प्रोटेक्ट अगेंस्ट अनऑथराइज्ड एक्सेस टू कंप्यूटर। जैसे 10th क्लास अगर चल रही हो और एक 5th स्टैंडर्ड का स्टूडेंट आगे बोले कि मुझे भी लेक्चर अटेंड करना है, तो टीचर अलाउ कर देंगे क्या? नहीं करेंगे। ये फायरवॉल है। फिगरेटली बोलूं तो कंप्यूटर्स को नेटवर्क के थ्रू कनेक्ट करने के बाद कंप्यूटर की वर्ल्ड में द टर्म पोर्ट इज यूज्ड टू डिस्क्राइब द नेटवर्क ऑफ कनेक्शन थ्रू विच द कंप्यूटर कैन कनेक्ट टू अ कंप्यूटर नेटवर्क और समवन कैन कनेक्ट टू योर कंप्यूटर फ्रॉम आउटसाइड ऑफ द नेटवर्क। तो ऑल डेटा ट्रैफिक बिटवीन अ कंप्यूटर एंड द रेस्ट ऑफ द नेटवर्क इज डन थ्रू द पोर्ट्स एंड द कंट्रोल पोर्ट कंट्रोल्स डेटा फ्लो फ्रॉम आवर कंप्यूटर टू द नेटवर्क एंड वाइस वर्सा थ्रू द फायरवॉल। तो फायरवॉल क्या चीज होती है, ये सारी चीजों को कंट्रोल करता है कि आपकी इंफॉर्मेशन को कौन एक्सेस कर रहा है, कौन नहीं कर सकता। एंड टू प्रोटेक्ट द डेटा फ्रॉम अनऑथराइज्ड एक्सेस, हम लोग को यूजर नेम एंड पासवर्ड दिया जाता है हमारी आइडेंटिटी को कंफर्म रखने के लिए, और हमें बोला जाता है कि प्लीज नेवर शेयर यूर यूजर नेम एंड द पासवर्ड टू एनीवन इन केस वी नीड टू ब्रीफली स्टेप अवे फ्रॉम द कंप्यूटर। क्या करना होगा, इसको स्टार्ट मेनू में जाना है, शट डाउन एंड सेलेक्टिंग द लॉक कमांड, मतलब शट डाउन के बाद में जो कमांड होता है लॉक कमांड वो कर दो, तो फिर हम लोग को फिर से वो वापस से पासवर्ड पूछता है। लास्ट ऑफ मालिशियस, वायरस है, वायरस जो है शॉर्ट फॉर्म है, पता आपको, वेरी इंटेंसिव रिपोर्ट अंडर सीज, ऐसा फुल फॉर्म बनता है इसका, मुझे मेरे मास्टर्स के टाइम का याद है, एग्जैक्ट हूँ नहीं हूँ आई डोंट नो बट करीब हुई हूँ, ऑलमोस्ट करेक्ट ही हूँ। वायरसेस होते हैं जो कि प्रोग्राम्स होते हैं सेल्फ रेप्लिकेशन कर करके, वो उसका हमारे जो डैमेज पहुंचाते हैं हमारे पीसी को। वॉर्म, ये वायरसेस के जैसे ही होते हैं, ये भी सेल्फ रेप्लिकेशन करते हैं बट ये इन्फेक्ट नहीं करते, ये प्रॉपर लाइक इन्फेक्ट नहीं करते, बट स्टिल रिमोट कंट्रोल के थ्रू कोई और बंदा उसको यूज कर सकता है, इसको बैकडोर भी बोलते हैं, वॉर्म्स को बैकडोर। ट्रोजन हॉर्स, ये वॉर का केस था, बट स्टिल यहाँ पे ट्रोजन हॉर्स का मतलब ये कि दिखते कुछ और है और रहते कुछ और है। इट इज अ फॉर्म ऑफ द गेम्स और द फाइल्स इन ईमेल अटैचमेंट। ईमेल के अंदर जैसे ही अगर आपको कोई ऐसे पीडीएफ मिली है, आप बहुत ध्यान से देखिए कि किस बंदे ने भेजा है आपको, वो पीडीएफ अगर आप ओपन कर देते हैं, ऑन द स्पॉट आपकी फोटोज लेके भेजना शुरू कर देगा सामने वाले, इवन वो आपका कंप्यूटर को कैमरा को एक्सेस कर देगा और कंटिन्यूअसली वो कैमरा ऑन ही रहेगा, फिर सामने वाले आपको एक्सेस करते रहेंगे। तो यू हैव टू गो थ्रू के पीडीएफ वगैरह को या कोई भी फाइल हो, डॉट फाइल जो भी हो, वो बहुत ध्यान से हम लोग को ओपन करनी रहती है, ठीक है। स्पाईवेयर, ये डेटा कलेक्ट करता है सीक्रेटली, अभी वो वना क्राई आया था जो समाउ 50% ऑफ द कंप्यूटर को डायरेक्टली हैक कर लिया गया था, पूरी दुनिया के 50% ऑफ द कंप्यूटर को वना क्राई रैंसमवेयर था वैसा। एडवेयर है जो डेटा कलेक्ट कर लेता है और उसको एडवर्टाइजमेंट के थ्रू फिर उसको इंट्रूसिव बनाता है, मैनिफेस्ट करता है मेनी पॉपअप विंडोज वगैरह के थ्रू। होक्स, ये फॉल्स मैसेज है बींग स्प्रेड बाई ईमेल इन ऑर्डर टू डिसीव द यूजर। इसका गोल ये रहता है कि भाई
बैंक अकाउंट हो वगैरह, अगर आपका आधार कार्ड, बैंक अकाउंट, पैन कार्ड सब लिंक्ड है दूसरे जो कि आजकल है, तो आपका एक नंबर अगर मिल गया तो ये सारी डिटेल आपकी निकाल के रख देगा. सो यू हैव टू गो थ्रू दीज केसेस एज वेल. ओके डन. तो सम हाउ ऑल टू यू सर. If any, is there any questions to the participants to ask Professor Vijay or Rehman sir? Five questions hal karana. Jaise evaluation karte na baad mein kal bachon se pooch ke waise type mein. Yes, ma'am. Is there any questions so far? No, sir. No, sir. PDF के बारे में फिर से थोड़ा बोलिए ना सर. PDF के बारे में. हाँ तो PDF वापस से ऑन हो सकती है ना मैम, कोई इशू नहीं है. Right, sir. Sir, please share that PPT also to Abdullah sir, and we will share it in the WhatsApp group for the students. Ah, I'll be sharing, sir. I'll be sharing. That is for the betterment of you only. No issues, sir. Yes, sir. Yes, sir. Thank you so much, sir. The session was really wonderful, informative, and in detail explanation on the ICT, and it will be really helpful to the students to solve ICT questions. So, on behalf of our college, I'm really thankful, sir, and I really heartily welcomes you in this session. Thank you so much, sir. And I request all the participants to join tomorrow also, the last session of this workshop. Tomorrow, another speaker, Professor Abdullah, will talk on higher education communication environment. He will talk on environment, the last session. So please be present tomorrow at 11 a.m. Thank you so much once again, Ziaur Rahman, sir. Thank you so much. So nice of you, and somehow I want to thank Dr. Arif Anjum and his team as well. Thank you, sir. Thank you very much. Thank you so much, sir. Bye. Welcome. So today's session is ended here. Thank you so much, all the participants.